सो हेलो गाइस, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। तो आज के ब्लॉग में आप देखेंगे हम जा रहे हैं एडवेंचरस प्लेस में। तो आप देखते रहिए कि कौन सा प्लेस में हम जा रहे हैं और ब्लॉग पे बने रहिए। और आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक भी कर लीजिए। सो मैं हूँ ज़ैप्पी, आप देख रहे हैं ज़ैप्पीज़ व्लॉग। सो विदाउट वेस्टिंग टाइम लेट्स गेट स्टार्ट दिस राइड। GG guys! Here we are in Titabor नियाली। सो अभी थोड़ा ब्रेक लेते हैं, खाना वाना कुछ खा लेते हैं, उसके बाद फिर राइड को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, हम आए तिताबर के एक होटल पे, इसका नाम है इलीज। सो इधर पे खाना वाना खाते हैं, फिर मिलते हैं। और गाइस, हमारा खाना आ गया है, तो देख सकते हैं आप। सो अपना खाना पीना खा के तो हो गया, अभी निकल रहे हम इधर से। तो देख सकते हैं आप कौन से हमने होटल में खाया था। ये है वो तिताबर का लीजीज या जो भी है, सॉरी लीज बोला था। जो राइड को सर्व करते हैं, ब्लॉग को देखते रहिए। सजना जी मैनू छड़ के नहीं जाना कदी, झूठे वादे सही दिल से निभाना कदी, लंबी रातें सही ख्वाब तो दिखाना कदी। मैं हूँ तारा तेरा चांद बन जाना कदी, परदेसी तेनों जरा जिस्म का शौक नहीं, दिल दीवाने तेनों बेवफा का रोग नहीं। कुड़ियों दा मेला कुड़ी नाल तेरी मौज नहीं, तू ही है रब, तुझे रब की कोई खोज नहीं। जाने मेरी जानी पर जानी मैनू छड़ना नहीं आनी, तेरी याद हर दफा कौन समझ आए जब टूट जाए साए हाय रब जब हो वही। Only love you till the morning. If you ain't spending all your money, she don't want it. You know she bad, bad, bad when she flown it, but she just in it for the Louis and the money. Yeah, she just in it for the Louis and the money. Lagi tu menu sexy, tani maja gana all night. Kara meni tu murder. Oh, boy, holiday light. Check out steady body.
left, right. Guys, check it out. Whoa! What's up guys, here we are. Woohoo! सो गाइस आज के ब्लॉग में इतना ही। तो आज गए थे हम एडवेंचरस प्लेस में जो आपने देखा जिसका नाम था नेल्सम वाटरफॉल। ये जगह आपके है नागालैंड बॉर्डर के पास वोंखा। मैं आपको डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप अगर जाना हो तो जा सकते हो। और गाइस जगह की बात बोलूँ तो एकदम जन्नत जैसी थी गाइस, ऑसम गाइस, ऑसम। और फिर ब्लॉग में इतना ही।
आपने देखा ही होगा इंजर्ड हो गया थोड़ा, तो बोलने के लिए और शक्ति है नहीं, तो दिक्कत तो हो ही जाने में, लेकिन कोई ना, एक्सपीरियंस हो गया ना। फिर मिलते हैं किसी नए ब्लॉग के साथ। सो तब तक के लिए टाटा एंड बाय।